हेलो गाइस, वेलकम टू आवर वीडियो। और इस वीडियो में हम लोग टारगेट रखे हैं। टारगेट 5 का रखते। टारगेट 5 हम लोग को पहुँचाना है। देखते कितना जल्दी पहुँच नहीं पाता है। जब तक हम लोग पहुँच गए तब तक आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे वीडियो के लिए। अगर आप लोग को ऐसे वीडियो और भी देखना है तो आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। 5 तक का हम लोग का टारगेट है, जल्दी से पहुँच जाएंगे। आप लोग लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए। गाड़ी तो मतलब मज़ा नहीं आ रहा है सुनते में। फाइव तक का टारगेट है रखे, देखते कब तक पहुँचने पाते हैं। अगर पहुँच गए तो आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर 5 पहुँच गए तो आप लोग सब लोग सब्सक्राइब कर दीजिए।